बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। जब कभी भी आपकी बाइक के इंजन की आवाज़ तब्दील हो, आपको लगे कि इंजन का साउंड चेंज हो गया है या कोई एक्स्ट्रा आवाज़ आने लग गई है, तो आपको फ़ौरन से किसी भी मैकेनिक के पास जाके इंजन की आवाज़ चेक करवा लेनी चाहिए, इंजन का ऑयल चेक करवा लेना चाहिए और जो भी प्रॉब्लम हो उसको फ़ौरन से सॉल्व करवाना चाहिए। क्योंकि जब भी इंजन की आवाज़ तब्दील होती है तो ज़ाहिर सी बात है उसमें कोई ना कोई इशू होता है। अब इस बाइक की इंजन की आवाज़ काफ़ी ज़्यादा तब्दील हुई, कस्टमर हमारे पास आए तो हमने इसको चेक किया तो हमें इसकी टाइमिंग चैन का प्रॉब्लम लगा। आपने चेक किया कि इसकी जो टाइमिंग चैन है बहुत ज़्यादा लूज़ थी। अभी हम इसकी मुकम्मल साइड खोल लेते हैं टाइमिंग चैन की और मज़ीद फॉल्ट ट्रेस करते हैं कि इसके अंदर क्या मसला है, क्यों इतनी ज़्यादा आवाज़ आती है। क्योंकि आम तौर पे टाइमिंग चैन की अचानक से इतनी ज़्यादा आवाज़ नहीं आती जितनी ज़्यादा इस बाइक की आवाज़ आ रही है। हमेशा आपको उस मैकेनिक के पास जाना चाहिए जिस पर आपको मुकम्मल तौर पे भरोसा हो, ट्रस्ट हो। अदरवाइज़ इस तरह की आवाज़ आती है तो मैकेनिक हो सकता है आपको ये कह दे कि आपकी बाइक का मुकम्मल इंजन खोलना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा नहीं होता। छोटे छोटे प्रॉब्लम्स होते हैं, अगर आप उनको वक्त पे सही करवा लें और कम पैसों में आपका सारा मसला ठीक हो सकता है। अभी आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा कचरा है और ये कचरा अगर खुदा न खास्ता ऑयल पंप पे चला जाए, ऑयल पंप के अंदर चला जाए तो ऑयल पंप बंद हो जाए तो फिर इंजन मुकम्मल तौर पे सीज़ हो सकता है, इंजन में बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। अब इसकी जो छोटी गोट है वो टूट गई थी, टूटने की वजह से इंजन की टाइमिंग चैन की आवाज़ आने लग गई और इंजन में ये जो सारा कचरा है अगर लेट हो जाता तो ये सारा कचरा ऑयल पंप में चला जाता, ऑयल पंप बंद हो जाता और आपकी बाइक का जो इंजन है वो सीज़ हो जाता। फॉर एग्ज़ाम्पल अभी आपकी बाइक में 1000 रुपये अगर जो ख़र्चा आता तो बाद में हो सकता है 10,000 रुपये खर्चा आता अगर ऑयल पंप बंद हो जाता, इंजन सीज़ हो जाता। अभी हम इसकी टाइमिंग चैन रिप्लेस करेंगे और इसमें जो भी पार्ट्स डैमेज हुए हैं वो सारे के सारे रिप्लेस करेंगे और वीडियो के एंड में आपको इस बाइक का साउंड भी चेक करवाएंगे और इस बाइक पे आने वाले एक्सपेंस के बारे में भी बताएंगे कि इस बाइक पे टोटल एक्सपेंस कितने आए हैं। बहुत सारे दोस्त हमसे हमारी शॉप का एड्रेस पूछते हैं, तो हमारी शॉप का एड्रेस है पाक बाइक रिपेयरिंग सेंटर, दारुल सकीना रोड, बहादुर टाउन, झंग सदर। अगर आप गूगल क्रोम पे सर्च करेंगे कि पाक बाइक रिपेयरिंग सेंटर शॉप एड्रेस तो आपको हमारी शॉप की लोकेशन भी मिल जाएगी जिससे बआसानी आप हमारी शॉप पे पहुंच सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं ये है इसकी पुरानी टाइमिंग चैन। टाइमिंग चैन ज़्यादा नहीं ख़राब हुई थी, गोट टूटने की वजह से फिर टाइमिंग चैन ख़राब हुई है। पहले गोट डैमेज हुई है और इसकी जो टेंशनर रॉड की पत्ती है जिसे घोड़ा पत्ती भी कहते हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा घिस चुकी है टाइमिंग चैन लग लग के। अब घोड़ा पत्ती भी हमें रिप्लेस करनी पड़ेगी, टाइमिंग चैन भी रिप्लेस करनी पड़ेगी, रोलर गोट भी रिप्लेस करने पड़ेंगे और जब भी टाइमिंग चैन तब्दील की जाए तो मैग्नेट सील और छल्ले भी हमें रिप्लेस करने चाहिए। और टेंशनर रॉड के ऊपर एक छोटी सी रबड़ होती है जिसे दाना रबड़ कहते हैं, अगर वो भी थोड़ी बहुत डैमेज हो तो उसको भी ज़रूर रिप्लेस कर दें। सारे सामान को वॉश करने के बाद फिटिंग की बारी आ जाती है। आप देख सकते हैं जो घोड़ा पत्ती है क्रॉन लिफान की आपको मिल जाती है जिसकी क्वालिटी इंतहाई ज़बरदस्त होती है और कीमत भी मुनासिब होती है। आप देख सकते हैं इसकी फिनिशिंग से भी आप इसकी क्वालिटी का अंदाज़ा लगा सकते हैं। पहले वाली घोड़ा पत्ती बिल्कुल घिस चुकी है, अब हम न्यू घोड़ा पत्ती लगा रहे हैं। घोड़ा पत्ती का जो स्पेशल बोल्ट होता है डावल वाला बोल्ट होता है ताकि घोड़ा पत्ती उसके ऊपर वर्क करती रहे, तो उसका जेन्युइन बोल्ट ही आपने लगा के प्रॉपर टार्क के मुताबिक उसको टाइट कर देना है। उसके बाद न्यू टाइमिंग चैन लगानी है। हम जो भी काम करते हैं कस्टमर की रिक्वायरमेंट के मुताबिक करते हैं। अगर आप टाइमिंग चैन क्रॉन लिफान की डालना चाहें, बजट कम है तो आप क्रॉन लिफान कंपनी की टाइमिंग चैन भी डाल सकते हैं। टाइमिंग चैन को हेड वाली साइड से आपने फिट कर लेना है। उसके बाद बड़ी गोट आपने फिट करनी है। बड़ी गोट को फिट करने की जो जगह है वो आपको सर्किट प्लेट वाली साइड से ही फिट करनी है। सर्किट प्लेट वाली साइड से बड़ी गोट फिट करने के बाद उसका बोल्ट लगा देना है बड़ी गोट का। उसके अंदर एक अदद सिल्वर की वाशल होना ज़रूरी है, अगर वो ना हो तो फिर यहाँ से ऑयल लीक हो सकता है। गोट फिट करने के बाद
बाद आपने उंगली की मदद से गोट को घुमा के भी चेक कर लेना है अगर प्रॉपर वर्क कर रही हो। उसके बाद छोटी गोट लगानी है। छोटी गोट लगाने के बाद टेंशनर रॉड फिट करना है, लेकिन उसकी रबड़ जैसा मैंने आपको पहले बताया वो भी आपने रिप्लेस कर देनी है। उसके बाद टेंशनर रॉड का जो स्प्रिंग है, जब भी आप न्यू टाइमिंग चेन डालें तो कोशिश करें कि नरम स्प्रिंग ही डालें उसके अंदर। हार्ड स्प्रिंग डालने से टाइमिंग चेन शूकर पैदा करती है और जल्दी ख़राब हो जाती है। उसके बाद मैग्नेट के सील और छल्ले किसी भी अच्छी कंपनी के आप डाल सकते हैं, और छोटे रबड़ के रिंग आप जो छल्ला किट लेते हैं उसके साथ ही आपको मिलते हैं। छोटे रबड़ के रिंग भी आपने लगा लेने हैं। सील भी आपने न्यू लगानी है किसी भी अच्छी कंपनी की। उसके बाद अगर पुरानी बाइक हो तो समद बाउंड या सिलिकॉन आप लगा सकते हैं, अदरवाइज़ आपको ज़रूरत नहीं है। न्यू बाइक हो तो फिर आप जस्ट ऑयल लगा के ही सर्किट प्लेट को फिट कर सकते हैं। सर्किट प्लेट फिट करने से पहले टेंशनर रॉड के अंदर अगर नरम स्प्रिंग डाला हो तो आपने ऑयल ज़रूर लगा लेना है। अगर हार्ड स्प्रिंग हो तो फिर लगाने की ज़रूरत नहीं है। न्यू टाइमिंग चेन डालेंगे तो डेफिनेटली स्प्रिंग भी हमें नरम ही डालना चाहिए, हार्ड स्प्रिंग नहीं डालना चाहिए। उसके बाद सर्किट प्लेट को फिट कर देना है। सर्किट प्लेट फिट करने के बाद दोनों स्क्रू आपने बारी बारी टाइट करने हैं। ऐसा नहीं करना कि एक स्क्रू फुल टाइट करने के बाद दूसरे स्क्रू को टाइट करेंगे तो इस तरह सर्किट प्लेट टूट सकती है। उसके बाद आपने न्यूट्रल स्विच की जो वायर है वो लगा देनी है। न्यूट्रल स्विच की वायर लगाने के बाद मैग्नेट को कटर के अंदर बिल्कुल प्रॉपर तरीके से बिठा, फिर आपने मैग्नेट की वाशर लगानी है। मैग्नेट की वाशर लगाने के बाद मैग्नेट का नट लगाना है। मैग्नेट का नट लगाने के बाद मैग्नेट के नट को प्रॉपर टॉर्क के मुताबिक, मखसूस टॉर्क के मुताबिक मशीन गन से या आप हाथ की मदद से, पाने की मदद से टाइट करना चाहें तो उसको टाइट कर सकते हैं। अभी बारी है टाइमिंग फिक्स करने की। तो सबसे पहले हेड के अंदर जो केम है ये बिल्कुल फ्री पोजीशन में होनी चाहिए, जैसे कि अभी आपने देखा। उसके बाद मैग्नेट को आपने टॉप पोजीशन पे लेके आना है। आप देख सकते हैं मैग्नेट के ऊपर टी का मार्क है और इंजन केस के ऊपर भी एक मार्क है, दोनों को आपने बिल्कुल बराबर कर लेना है। उसके बाद टाइमिंग गरारी आपने लगानी है। टाइमिंग गरारी के ऊपर भी एक मार्क है, उस मार्क को आपने फ्रंट साइड पे रख के एक बार फिक्स कर लेना है। उसके बाद पेचकस की मदद से आपने टाइमिंग गरारी को हेड केम पे बिल्कुल अच्छे तरीके से बिठा के, हेड के ऊपर भी एक मार्क है और टाइमिंग गरारी के ऊपर भी एक मार्क है, दोनों को बिल्कुल बराबर कर लेना है। जब ये बराबर हो जाएं तो फिर आप मैग्नेट को जब घुमाएंगे जो इसके बोल्ट्स के सुराख हैं ये बिल्कुल बराबर आ जाएंगे। आप दोनों बोल्ट्स लगा के दोनों बोल्ट्स को अच्छी तरह आप टाइट कर दें। उसके बाद फिर आपने टाइमिंग को एक बार चेक कर लेना है क्या टाइमिंग आउट तो नहीं हुई। अगर टाइमिंग बिल्कुल प्रॉपर फिट हो तो उसके बाद आपने टैपर्स भी एक बार ज़रूर चेक कर लेने हैं। टैपर्स एडजस्ट करने की अक्सर ज़रूरत पेश आ जाती है टाइमिंग चेन डालने के बाद, और टाइमिंग चेन डालने के बाद आपने ऑयल पंप और टैपर्स दोनों चेक कर लेने हैं। अगर ज़रूरत पेश आए तो एडजस्ट कर लेने हैं। उसके बाद टाइमिंग बिल्कुल 100% ओके है। टाइमिंग केस हमने लगा देना है। हेड की जो टिक्की है उसका जैन चेक करके उसको लगा के उसके बोल्ट को अच्छी तरह टाइट कर लेना है। उसके बाद मैग्नेट कवर और गियर लीवर लगा देना है। हम आपको अब इसका साउंड भी चेक करवाते हैं कि इसका साउंड क्या है। पहले हम आपको इसके एक्सपेंस के बारे में बता देते हैं। अगर क्रॉन लिफान का आप ये सारा सामान डालें जो अभी हमने वीडियो के अंदर आपको दिखाया तो तकरीबन एक्सपेंस जो होंगे 800-900 रुपये होंगे। अगर जेन्युइन डालेंगे तो तकरीबन 1500 या 1600 रुपये होंगे। अब पुराना इंजन है, बाइक काफ़ी ज़्यादा चली हुई है, उस हिसाब से इसकी जो आवाज़ है, टाइमिंग चेन की आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। इस इंजन के अंदर और भी थोड़ी बहुत आवाज़ हैं। टैपेट हमने थोड़े से जेन्युइन कंडीशन में किए क्योंकि इंजन पुराना था। हल्की हल्की टैपेट्स की आवाज़ है। टाइमिंग चेन की आवाज़ 100% कंप्लीट हो चुकी है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।